प्रधानमंत्री मोदी ने असम को दिया तोहफा, गुवाहाटी एयरपोर्ट के नए टर्मिनल भवन का उद्घाटन किया। खराब मौसम में बंगाल के ताहिरपुर में नहीं उतर सका पीएम मोदी का हेलीकॉप्टर, कोलकाता एयरपोर्ट वापस लौटे। जनता को पीएम मोदी ने वर्चुअली किया संबोधित। पीएम मोदी का मिशन बंगाल, पीएम मोदी ने बंगाल को दी सौगात, ममता बनर्जी पर बोला हमला, कहा बंगाल में महाजंगल राज, इससे मुक्ति दिलाना लक्ष्य। जी राम जी बिल पर कृषि मंत्री शिवराज सिंह चौहान का बड़ा बयान, कहा मनरेगा में भ्रष्टाचार, नया बिल विकसित भारत की रखेगा नींव, राम जी के नाम पर मिर्ची लगी तो मैं क्या करूं। कोडिन सिरप केस में अखिलेश यादव का सीएम योगी पर पलटवार, कहा मेरे साथ तस्वीर में खड़े होने वाला अगर माफिया तो सीएम के साथ भी कई लोग हैं। हिजाब विवाद में पकड़ा तूल, नौकरी ज्वाइन करेंगी डॉक्टर नुसरत परवीन, पटना के पास एक प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र में ज्वाइनिंग संभव। बीजेपी के कार्यकारी अध्यक्ष नितिन नवीन का पुडुचेरी दौरा, नितिन नवीन का कार्यकर्ताओं ने स्वागत किया। 2 दिन के दौरे पर हैं नितिन नवीन। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री जेपी नड्डा का लखनऊ दौरा, सीएम योगी के साथ जेपी नड्डा ने की बैठक। इस दौरान बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष पंकज चौधरी भी मौजूद रहे। यूपी के वाराणसी में बांग्लादेश के खिलाफ फूटा लोगों का गुस्सा, अल्पसंख्यकों पर हुए अत्याचार को लेकर मोहम्मद यूनुस का पुतला फूंका। बांग्लादेश हिंसा पर कांग्रेस नेता राशिद अलवी का विवादित बयान, कहा पूरी दुनिया में चर्चा, भारत ने कराई हादी की हत्या, सरकार ने शेख हसीना को क्यों दे रखी है पनाह। प्रदूषण पर दिल्ली सरकार को चुनौती देने वाली याचिका पर दिल्ली हाईकोर्ट का सुनवाई से इनकार, याचिकाकर्ता को सुप्रीम कोर्ट जाने को कहा गया। दिल्ली में प्रदूषण के खिलाफ सख्त कार्रवाई, 24 घंटे में 11,000 से ज्यादा गाड़ियों का काटा गया चालान। दिल्ली एनसीआर पर दोहरीमार, प्रदूषण और घने कोहरे ने बढ़ाई लोगों की परेशानी, ज्यादातर इलाकों में AQI 400 के पार। अगस्ता वेस्टलैंड वीवीआईपी हेलीकॉप्टर मनी लॉन्ड्रिंग केस में आरोपी क्रिश्चियन मिशेल जेम्स को राहत, राउज एवेन्यू कोर्ट ने दिया रिहाई का आदेश। मध्य प्रदेश के कटनी में कारोबारी के घर इनकम टैक्स का छापा, अवैध माइनिंग और आयकर चोरी को लेकर हुई छापेमारी। हैदराबाद में कांग्रेस का विरोध प्रदर्शन, संसद में पास किए गए वीबी राम जी बिल 2025 के खिलाफ विरोध जताया गया। भुवनेश्वर में यूथ कांग्रेस का प्रदर्शन, नाबालिग से रेप को लेकर राज्य सरकार का किया घेराव। दिल्ली एयरपोर्ट पर यात्री से मारपीट मामले में नागरिक उड्डयन मंत्रालय का एक्शन, पायलट के प्लेन उड़ाने पर लगाई रोक, जांच के आदेश दिए। तमिलनाडु के चेन्नई में बीएसएनएल ऑफिस में लगी आग, फिलहाल किसी के हताहत होने की खबर नहीं। एबीपी न्यूज आपको रखे आगे।